1960 के दौरान अमेरिका एक ऐसा एयरक्राफ्ट बनाना चाहता था जो अपने साथ 22 फाइटर जेट को कैरी कर सके और न्यूक्लियर रिएक्टर से पावर्ड हो। दरअसल कोल्ड वॉर के दौरान अमेरिका अपने डोमिनेंस को बढ़ाने के लिए एक ऐसे प्लेन का आइडिया सोचा जो आसमान में उड़ता हुआ एक मिलिट्री बेस हो। दरअसल इस प्लेन का नाम था लॉकहीड सीएल 1201। इसका डिजाइन कुछ ऐसा था कि यह फाइटर जेट को मिसाइल की तरह माउंट करके रख सकता था जो किसी भी वक्त हमला करने के लिए तैयार हो और न्यूक्लियर पावर की वजह से यह महीनों तक हवा में उड़ सके। लेकिन इसके बनाने के टेक्निकल और प्रैक्टिकल चैलेंजेस की वजह से यह मिशन कभी पूरा